हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे वेंटिलेक्स एलएस सिरप के बारे में, जो कि इसको यूज किया जाता है कफ को ठीक करने के लिए। खांसी को, अगर किसी व्यक्ति को बलगम वाला खांसी हो रहा है या ड्राई कफ हो रहा है तो उस टाइम यह सिरप को दिया जाता है और बहुत ही अच्छा काम करता है। किसी भी तरह का आपको अगर खांसी हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए यह सिरप को आप ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है, एक दिन में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। अगर इसके बारे में डिटेल से जानना है, इसका साइड इफ़ेक्ट डोज क्या होता है, तो आप वीडियो देख सकते हैं, चैनल पे डिटेल्स वीडियो है।